हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू वर्ल्ड स्टडी दौड़ान। मैं मौसम सिंह। आज हम एक ऐसी वीडियो लेके आए हैं जो कि एक बहुत इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपके बच्चों से रिलेटेड। एक ऐसी प्रॉब्लम जो कि कभी भी आमतौर पे हमारे बच्चों को होती है। एक ऐसी सिरप के बारे में चर्चा करेंगे जिसके लिए WHO ने चेतावनी जारी की है और इससे एक देश में 66 बच्चों की मृत्यु भी हो चुकी है। तो वो कौन कौन सी सिरप है, किसे हमें अपने बच्चों को नहीं देना चाहिए, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानेंगे। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा। व्हाट इज आर्टेमिस 1 मिशन? आपके ऑप्शन है मार्स एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम, ऑप्शन बी अनक्रूड मून ऑर्बिटिंग मिशन, ऑप्शन सी सोलर सिस्टम एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम, ऑप्शन डी माइक्रोवेव एनिस्ट्रॉपी प्रोब। आई होप इसका आंसर आपको पता होगा। इसे हम वीडियो के लास्ट में डिस्कस करेंगे। हाल में ही एक ऐसी घटना हो गई है ना जो कि बहुत संवेदना प्रकट करती है। 66 बच्चों की मृत्यु हो चुकी है और ये मृत्यु किस वजह से हुई है? एक गलत दवाई के प्रयोग से। तो एक सर्दी सीजनल जो चीज़ें नॉर्मल सी होती हैं, सर्दी जुकाम, तो उसमें जनरली पेरेंट्स लोग क्या करते हैं कि अपने बच्चों को सिरप देते हैं। तो भाई सिरप एक्सपायरी होती है या नहीं होती है, बस यही एक्स्ट्रा ज़्यादातर लोग देखते हैं। लेकिन अगर उस सिरप ही जहर हो, पॉइजन हो, तो उस पर आप क्या कर लेंगे? तो ऐसा ही एक कहानी, एक किस्सा एक ऐसे देश में सामने आया है। गामीबिया पुलिस बिगेन इन्वेस्टिगेशन इनटू कफ सिरप डेथ। देखो ये जो पूरी प्रॉब्लम हुई है वो एक गामीबिया देश है, वेस्ट अफ्रीका का देश है। लेकिन इस चीज़ को डिस्कस करना इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये जो दवाई मैन्युफैक्चर हुई थी ना, वो एक इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी ने बनाई थी और इससे रिलेटेड कई क्वेश्चन अराइज होते हैं। आप सबसे पहले ये पूछेंगे क्या कौन सी दवाई है कि ये क्या भारत में भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट होती है कि सिर्फ बाहर एक्सपोर्ट होती है? तो ये कौन सी कंपनी है? अफ्रीका जो देश है ना, वैसे भी एक बहुत एक पिछड़ा हुआ एक रीजन माना जाता है, एक ऐसा एरिया माना जाता है जो कि इकोनॉमिकली वीक होता है। उसमें गामीबिया जो देश है लगभग 2 मिलियन पॉपुलेशन के साथ है। ऑलमोस्ट 20 लाख लोग यहाँ पे निवास करते हैं। तो ये एक ऐसी घटना जो यहाँ पे सामने आई है ना, ये एक बहुत डरावनी घटना है और इस पे WHO ने चेतावनी जारी करते हुए एक इन्वेस्टिगेशन प्रोब बैठा दी है। देखिए, गामीबिया कफ सिरप स्कैंडल, पुलिस इन्वेस्टिगेशन, डेथ लिंक्ड टू इंडियन मेडिसिन। तो ये सारी चीजें हैं। WHO की इस चेतावनी के बाद एक भारत सरकार द्वारा भी कदम उठाया गया है। फार्मा एक्सपोर्टर्स बॉडी सस्पेंड्स मेंबरशिप ऑफ मेडन फार्मास्यूटिकल्स। देखो ये जो कंपनी है जो दवाइयां मैन्युफैक्चर कर रही थी ना, सबसे पहले तो इसका लाइसेंस को रद्द कर दिया गया है। ये कंपनी हरियाणा सोनीपत की बताई जा रही थी। ये दवाइयाँ यहाँ पे इंपोर्ट होती थी, मैन्युफैक्चर होती थी और ये बाहर देश में भेजी जाती थी। तो ये सिरप एक्चुअली कौन कौन सी है, इस चीज़ को जान लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। मेनली जो 4 दवाइयाँ जिसको WHO ने, ये मेन 4 दवाइयाँ जो हैं इस पे बैन लगाया है और भारत सरकार से एक प्रोब इंक्वायरी करने की मांग की है। सारी रिपोर्ट्स जो इन्वेस्टिगेशन की होगी उसके अपडेट्स भी मैं आपके सामने ले आऊँगा। ये देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट, ये 4 सिरप ऐसी थी जो कि ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती थी और इसी सिरप के कारण जो एक्वाइट लंग डिजीज़ होता है, किडनी फेल्योर के मामले आए हैं बच्चों में जो कि औसतन 5 साल से कम के थे। तो वो दवाइयाँ हैं प्रोमेथाजाइन ओरल सॉल्यूशन, दूसरी है बेबी कफ सिरप कोफेमैक्सिलिन, तीसरी है मैक्स कफ बेबी और आखिरी मैग्रिप एंड कोल्ड। ये 4 दवाइयां हैं। कंपनी का कहना है कि ये जो चारों दवाइयां हैं ना, ये भारत में कहीं भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं की गई हैं। ये दवाइयां भारत देश से बाहर इंपोर्ट की गई। इसकी एक भी कोई भी ऐसी यूनिट या खेप ऐसी नहीं है जो लोकल मार्केट में इसको भेजा गया है। दवाई कंपनी का ये भी कहना है कि उसने जो मेडिसिन रेगुलेटरी अथॉरिटी होती है इंडिया की, उसके सारे मानकों को फॉलो किया है। सारी चीज़ें, अब ये इंक्वायरी की बात है कि सारी चीज़ें क्या निकल के आती हैं। मेडन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड जो कंपनी जिसके बारे में चर्चा है कि इन्होंने एडल्ट के बाहर जाके दवाइयों की मैन्युफैक्चरिंग की है। कफ सिरप जो इन्होंने मैन्युफैक्चरिंग की है इसमें इन्होंने क्वांटिटीज़ का ध्यान नहीं रखा है। कुछ ऐसी चीज़ें मिक्सचर जिनका रेशियो इन्होंने बढ़ा दिया है जो कि किडनी फेल्योर का कारण बन सकती है। इन्होंने अपना स्पष्टीकरण भी दे दिया है। अपने स्पष्टीकरण में इन्होंने देखो 2-3 चीज़ें मेंशन करी हैं कि हम रूल्स और रेगुलेटरी को पूरी तरीके से फॉलो कर रहे थे। दूसरा कि हमने ये दवाइयाँ भारत से कहीं भी बाहर भेजी हैं तो वो गामीबिया देश है और हमने कहीं भी इसको नहीं भेजा है। लोकल मार्केट में हमने इसको कहीं सेल नहीं किया है। तो ये सारी चीज़ें हैं और कंपनी का कहना है कि दे आर शॉक्ड डीपली सैडेंड सेज मेडन फार्मा आफ्टर WHO अलर्ट ऑन इट्स कफ सिरप लिंक टू चाइल्ड डेथ इन गामीबिया। देखो
66 बच्चे जो डेथ हुए हैं, और वहाँ की एक जो सैंपल थी ना दवाइयों की, WHO ने खुद इसको जांच करी और उसमें जो इंग्रेडिएंट्स थे ज़्यादा पाए गए हैं। तो कहीं ना कहीं कंपनी का इन्वॉल्वमेंट है, और एक कंपनी का इंसिडेंट और भी आ चुका है, और कंपनी 30 साल से, ऑलमोस्ट 3 डिकेड से इस फील्ड में है, मैन्युफैक्चरिंग में है, और ये इसके साथ ये ऐसा दूसरी बार हो रहा है। तो कहीं ना कहीं कंपनी पे सवाल उठना एक सामान्य सी बात है। अगर बात करी जाए कफ सिरप की, तो कफ सिरप हमने देख लिया कि कौन कौन सी कफ सिरप ऐसी थी जो कि प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। फिर मैं आपको एक्चुअली एक चीज़ वीडियो से समझाना चाहता हूँ कि जो कफ्स हमारे बॉडी में जनरेट होता है, और फिर उसके बाद जो हम कफ सिरप कंज्यूम करते हैं, उसका क्या इफेक्ट होता है। देखो सिंपल सा है कि जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है, श्वास हम जब लेते हैं तो हमारे फेफड़े के अंदर सांस जाती है, और अगर डीप इंस्पिरेशन, ग्लोटिस क्लोजर और कुछ भी ऐसी ग्लोटिस ओपनिंग प्रॉब्लम होती है ना, तो जब हम दोबारा सांस खींचते हैं तो हमारे जो ग्लूकेट्स में होते हैं कुछ पदार्थ होते हैं, वो बाहर आने की कोशिश करते हैं। तो इसको इम्पेयर्ड कफ कहते हैं। जो जनरली ये इम्पेयर्ड कफ का कारण होता है ग्लोटिस फेल्योर, वीक रेस्पिरेटरी मसल्स, लिमिटेड इंस्पिरेशन, तो ये सारी चीज़ें। तो जो हम दवाई कंज्यूम करते हैं ना, तो उसका रोल क्या होता है बॉडी में। देखो आप सबसे पहले ये समझो, मैंने कंज्यूम की ना, हाउ डज कफ सिरप वर्क। कफ सप्रेसेंट्स आर ग्रेट बिकॉज दे ट्रिक योर ब्रेन। आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम से कफ सिरप का कोई लेना देना नहीं होता, वो सिर्फ आपके ब्रेन के साथ एक ट्रिक खेलता है, जो आपके मैसेज आपके बॉडी में भेजता है कि एवरीथिंग इज ओके। दे डोंट डू एनीथिंग टू एड्रेस द प्रॉब्लम्स दैट दे आर कॉजिंग टू कफ। तो सिंपल है भाई, आपके फेफड़े में जो कफ जमा है ना, कफ सिर्फ उससे कोई उसका लेना देना नहीं है। सिंपल सा है, वो आपके ब्रेन के साथ एक सिंपल सी ट्रिक खेलता है कि एवरीथिंग इज ओके, और आप गेटिंग अ गुड नाइट रेस्ट, आप रात भर आराम से सो सकते हैं। गामीबिया के केस में ऐसा नहीं हुआ है। जो सिरप दी गई है उसके जो मानक थे, कुछ मानक ऐसे थे जो कि आपके ऑर्गन्स के साथ, आपकी आइज़ के साथ, आपकी किडनी के साथ उन्होंने बहुत ज़्यादा उसको बढ़ा दिया था, जिसकी वजह से बच्चे, और वैसे भी मैंने अभी कई आर्टिकल देखे हैं उसमें सजेस्ट किया गया है कि 4 साल के बच्चों तक आपको कफ सिरप अवॉइड करनी चाहिए। जनरली आपको कफ सिरप नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ये डायरेक्ट ब्रेन पे अफेक्ट पड़ता है। तो ये जो किस्सा या इस जो इंसिडेंट सामने आया है गामीबिया का है, हम आशा करते हैं ये कहीं और ना हो। तो इसके लिए एक बहुत अच्छी इंक्वायरी भारत सरकार को ऑडिट करनी चाहिए। ऐसी कंपनीज जो दवाइयों के साथ खिलवाड़ करती हैं उनके ऊपर बैन लगाना चाहिए। वीडियो के शुरू में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, व्हाट इज आर्टेमिस 1 मिशन। तो इसका देखिए सही आंसर है अनक्रूड मून ऑर्बिटिंग मिशन। इसका एक्चुअली इसको हम ये भी कह सकते हैं ट्विन अपोलो, है ना। जब हमारा एक मून मिशन नासा का था, एक्चुअली वो जो अपोलो मिशन था वो मैन मेड मिशन था, और मैन भी उस पे थे। तो अब आर्टेमिस मिशन कुछ हद तक वैसा ही होगा, लेकिन इस पे मैन नहीं होंगे, और ये मून पे जाएगा, उसकी ऑर्बिट जाएगा, और इसमें जो रॉकेट यूज़ हो रहे हैं ये मोस्ट पावरफुल रॉकेट्स होंगे वर्ल्ड के। तो जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था आर्टेमिस 1 मिशन के बारे में, तो इसका सही आंसर है अनक्रूड मून ऑर्बिटिंग मिशन। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। कीप लर्निंग, कीप ग्रोइंग। थैंक यू।